कितने का भाई फ्रिज है? 850 हैं? 850 वही वीडियो बना डाल देगा। क्या देखा वो किसने देखा कोई देखा है तुम हाँ कमरे में दिए कमरे में बताइए 850 रुपये 1 लाख रुपये का बैठेगा फीस तुम्हारी है। इतने बड़े हो गए तो आता आता है 1 लाख हां 36000 रुपए तुम देखिए फ्रिज की किधर है? 36000 मिलेगी सुपराली में। अच्छा विश्वास नहीं करोगे इतना ऊंचा फ्रिज था इतनी मोटी चक्कर पूरी कोपर के अमेरिका से लाया था बंदा पता कबाड़ी कितना लिया 25000 में का मैं सुपराली का वीडियो बना रहे हो पूरी कमाल तो है नहीं तुम पूरी मजा होगा खरीद की वीडियो बनाओ यहाँ जब ये तोड़ के देखें कहाँ से दुकानदार को एक ने बहुत बड़ी मकान किया है कीड़े पड़ेंगे उस बेचारी का पैसा उसने मकान बना दिया भाई देखोगे दांत नहीं भीख मांगती है थोड़ी मारना इसमें भाई पेट खोलना लेने जाओ फ्रिज के पास तो कहते हैं भैया इसमें बहुत माल है। हाँ इसमें कोई माल नहीं कबाड़े का हाँ तो हमारा टूट जाएगा। नहीं बस पेट पे लटक जाएगा भाई थोड़ी यहाँ पैसे दिलवाओ किसी भी करके भीख मांगती है वो किस तरह करवाओगे निकालो थोड़ी मारो थोड़ी
वीडियो डाला हूँ घर वाले के झगड़े में 1 लाख रुपए का फ्रिज तोड़ा। हाँ?